अब आप रिकॉर्ड कर सकती है ना, ठीक है? ओके सर। चलें जी। तो द कैटरेक्ट इज द वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक्स इन ऑप्थल्मोलॉजी। व्हेन यू विल सी इन आई ओपीडी यू विल सी दैट ऑलमोस्ट 80 to 90% of the patients who present in eye with decreased vision are presenting due to cataract, especially in the later age group. And in cataract and refractive error, these two topics are very important. And you should know each and everything about cataract. Any mistake or any thing which is you people are not knowing may not be forgiven as far as cataract is concerned. If you forget something about retina, you can be forgiven for that matter, squint or anything else. But as far as cataract is concerned, we assume that you should know each and everything. So, first of all, we have to classify the cataract. As you people know, that the lens is which is a crystalline lens of the eye is a transparent structure. As I told you, three structures in the eye are transparent. One is the cornea, second one is the lens, and third one is the vitreous. And another quality of the lens is that it is the only structure in the eye which keep on growing right from the birth till the death. And there are three parts of the lens. The outermost part is the capsule. The innermost part is the cortex. And in between the two, innermost part is the nucleus. And in between the two is the cortex. So these three layers, you can say, are the parts of the transparent crystalline ocular lens. It is a transparent lens. Due to many reasons, it is made up of proteins. 98% of the crystalline lens is made up of proteins. Due to many reasons, these proteins they melt or they go into degeneration, and this degeneration makes the transparent lens to become opaque. That is what we call cataract. Now we can classify cataract on the basis of various parameters. Before going onwards, I would like to tell all of you that in this lecture there may be some slides which are not present in your book, Shafi Jitoi, which is your textbook, but your paper will be from Shafi Jitoi. I have tried to make the lecture in accordance with the Shafi Jitoi, but there will be some discrepancy. But ultimately, you have to follow the Shafi Jitoi. And for any additional information, you can use this lecture also. So classification of cataract can be done according to age, according to morphology, that is anatomical position, where it is present. As I have told you, there are three layers, and according to the cause or the etiology. Hejab, is everything going fine? Yes, sir. Okay. Manur, is everything going fine? जी सर। ओके, आप इस स्लाइड पढ़े।
age-related cataracts? According to age. Age-related cataracts, pre-senile cataracts. Pre-senile cataracts. ये पढ़ती जाए ना So, diabetes mellitus, myotonic dystrophy, atopic dermatitis, neurofibromatosis, 2, traumatic cataract, direct penetrating injury, concussion, electric shock and lightning. Direct penetrating injury, concussion, electric shock. दोबारा पढ़े आस्ता आस्ता पढ़े. Sir, direct penetrating injury है, concussion है, electric shock and lightning है, ionizing radiation. ऊपर से ना age related cataract से दोबारा पढ़ना शुरू कर रहे हैं आस्ता आस्ता पढ़े. जी sir. So age related cataracts है, sir फिर pre-senile cataracts हैं इसमें diabetes mellitus. Age related cataracts, pre-senile cataracts. आगे पढ़ें आस्ता आस्ता दोबारा सर प्रीसेनाइल में डायबिटीज मेलाइटिस है मायोटोनिक डिस्ट्रोफी है एटोपिक डर्मेटाइटिस है हिजाब आप पढ़ें आस्ता आस्ता सर डायबिटीज मेलाइटिस मायोटोनिक डिस्ट्रोफी एटोपिक डर्मेटाइटिस न्यूरोफाइब्रोमेटोसिस टू
Because मानूर बोले आप, जी सर, आ रही आवाज? जी सर आ रही है, जाब आपको आ रही है? आ रही है सर। स्टार्ट करें दोबारा। स्टार्ट करें। जी सर, अच्छा अभी ये फिर आ रनिंग आउट ऑफ टाइम, इसके बाद दोबारा मीटिंग स्टार्ट करनी पड़ेगी, ठीक है? ओके सर। क्या करें हम? चले मानूर पढ़े, आप इसको आस्ता आस्ता पढ़े। जी सर, एक सेकंड। मानूर पढ़े जी, ये जो आस्ता आस्ता पढ़े। कैटरेक्ट्स है सर, प्री सेनाइल कैटरेक्ट्स। शाबाश सर, इसमें डायबिटीज मेलाइटिस है, ठीक है, मायोटोनिक डिस्ट्रोफी, ठीक है, एटोपिक डर्मेटाइटिस, वेरी गुड, न्यूरोफिब्रोमाटोसिस टू, ठीक है, शाबाश। इधर एक मिनट रुके, प्री सेनाइल कैटरेक्ट का मतलब यह है कि यानी कि ओल्ड एज से जरा पहले, तो ये जो सी कंडीशंस दी हुई है ना, डायबिटीज, मायोटोनिक डिस्ट्रोफी, एटोपिक डर्मेटाइटिस एंड न्यूरोफाइब्रोमेटोसिस टू, जिन लोगों में ये कंडीशन होगी उसमें कैटरेक्ट ओल्ड एज से थोड़ा सा कम आ जाएगा, मे बी 50-60 के दरमियान आ जाए। चलिए आगे पढ़े, ट्रोमेटिक कैटरेक्ट की कॉजेस। सर, डायरेक्ट पेनिट्रेटिंग इंजरी है, ठीक है, कंकशन है, शाबाश, इलेक्ट्रिक शॉक एंड लाइटनिंग, ठीक है, आयनाइजिंग रेडिएशन, ठीक है। आप मानूर, जर मानूर फातिमा आप बोल सकती हैं? अच्छा चले मानूर जरा, तो उसका आप पढ़े माइक ऑफ आगे। है। अच्छा आगे एक मिनट, टॉक्सिक चलो कैटरेक्ट है, जी ठीक बुझे। अच्छा अभी वो आप, अभी आप नहीं बोल सकेंगे, ठहर जाओ। अच्छा चले मानू बोले। सर, टॉक्सिक कैटरेक्ट्स के अंदर स्टीरॉइड्स हैं सबसे पहले, ठीक है, क्लोरप्रोमाजीन है, ओके, सेमियोटिक्स हैं, ठीक है, बूसुलफैन है सर, ठीक है, अमाइडोरॉन है, ठीक है, गोल्ड, ठीक है। ये टॉक्सिक कैटरेक्ट है ना, जो एक मिनट रुके यहाँ पर, ये नाम से पता लग रहा है कि ये जो सा है टॉक्सिक, यानी कि ड्यू टू सम सब्सटेंस ऑफ यूज और समथिंग लाइक दैट, तो ये है। अच्छा उसके बाद आगे सेकेंडरी कैटरेक्ट्स वो होते हैं जिनमें जो कॉज है इट इज ड्यू टू समथिंग एल्स, ड्यू टू सम अदर डिजीज ऑफ द आई और अदर सिस्टमिक डिजीज। तो आगे पढ़े,
सर सेकेंडरी कैटरेक्ट्स में क्रॉनिक एंटीरियर यूवेइटिस है, ठीक है, एक्यूट कंजेस्टिव ग्लोकोमा है, ठीक है, हाई मायोपिया, ठीक है, हेरिडिटरी फंडस डिस्ट्रोफी, ठीक है। अच्छा, अब आप लोगों को याद है आपका लेक्चर लिया था डॉक्टर दिलशाद ने यूवेइटिस के ऊपर, याद है ना? जी सर। तो उसमें यूवेइटिस में उन्होंने बताया होगा कॉम्प्लिकेशंस में कि कैटरेक्ट भी हो जाता है, जी सर, याद है किसी को? अच्छा ठीक है, तो चले आगे पढ़े। अकॉर्डिंग टू मॉर्फोलॉजी पोस्टीरियर सब कैप्सुलर कैटरेक्ट। एक मिनट, पहले मामू बताएं जरा आई जो क्रिस्टलाइन लेंस है जो मैंने बताए थे उसके लेयर्स वो कौन कौन से होते हैं, दोबारा बताएं। सर सॉरी मुझे आपका कुछ समझ नहीं आया। जो लेंस के पार्ट्स है वो बताएं, नॉर्मल नॉर्मल लेंस के पार्ट्स बताएं, जैसे कैप्सूल और ये वो। सर मेरे ज़हन में नहीं है सकत। अच्छा मैंने भी बताए थे ना नॉर्मल लेंस के तीन पार्ट्स होते हैं, एक होता है कैप्सूल, जी सर, आउटर मोस्ट, इनर मोस्ट है न्यूक्लियस, और इन दोनों के दरमियान क्या होता है कॉर्टेक्स, ठीक है सर। ये तीन लेयर्स होते हैं, ये अकॉर्डिंग टू एनाटॉमिकल और मॉर्फोलॉजिकल क्लासिफिकेशन आप पढ़ेंगी, आहिस्ता आहिस्ता पढ़े। पोस्टीरियर सब कैप्सुलर कैटरेक्ट पढ़े सर, पोस्टीरियर सब कैप्सुलर कैटरेक्ट है। एंटीरियर सब कैप्सुलर कैटरेक्ट है। हिजाब आपको आ रही है आवाज? यस सर आ रही है। चले हिजाब आप पढ़े। पोस्टीरियर सब कैप्सुलर कैटरेक्ट, एंटीरियर सब कैप्सुलर कैटरेक्ट, न्यूक्लियर कैटरेक्ट, कॉर्टिकल कैटरेक्ट, मैच्योर कैटरेक्ट। ठीक है, तो जिस तरह मैं ठीक है, तो जिस तरह मैंने आपको बताया लेंस के तीन पार्ट होते हैं, अगर वो एंटीरियर कैप्सूल के पीछे होगा दैट विल बी कॉल्ड एंटीरियर सब कैप्सुलर, अगर वो पोस्टीरियर कैप्सूल के पीछे होगा तो पोस्टीरियर कैप्सुलर, अगर वो इनर मोस्ट लेयर में होगा न्यूक्लियर कैटरेक्ट, कॉर्टेक्स में होगा तो कॉर्टिकल कैटरेक्ट, और इफ ऑल द लेयर्स आर इन्वॉल्व कैप्सूल न्यूक्लियस एंड कॉर्टेक्स देन इट विल बी कॉल्ड मैच्योर कैटरेक्ट। तो यहां तक समझ आ गई हिजाब? यस सर। अच्छा अभी मैंने थोड़ा सा रोका है इसको, ठीक है, अभी किसी के मैं सबको अनम्यूट कर दिया, सबको मैंने म्यूट कर दिया, म्यूट कर दिया सबको। अभी तक अगर किसी के जहन में कोई क्वेश्चन है तो वो हाथ खड़ा करे, मैं उसका माइक खोलूंगा फिर वो क्वेश्चन पूछ ले। अभी तक किसी के ज़हन में क्वेश्चन है तो वो हाथ खड़ा करे, नहीं तो हम आगे चलते हैं फिर। हिजाब आप बोल सकती हैं? ओके सर। तो क्वेश्चन कोई नहीं है फिर आगे चलें? यस सर।
क्या हुआ आप लोगों की आवाजें बड़ी उकताई हुई लग रही है मुझे। अच्छा जी इसको स्किप करते हैं, इसको जरा पढ़े, एपिडेमियोलॉजी पढ़े हिजाब। Cataract surgery is the most commonly performed surgery in elderly patients. Any age, two peaks, less than 10 years and more than 65 years. ठीक है, तो यानी कि congenital cataract बड़ा common होता है।